आकाशवाणी जलंधर। खबरों के बुलेटिन के नाल मैं अवतार सिंह ढिल्लों। सब तो पहला खास खबरां। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी नूं देश की प्रगति में शानदार योगदान पाउण लई लोकमान्य तिलक नैशनल अवार्ड प्रदान किया गया है। मणिपुर हिंसा के मुद्दे से पार्लीमेंट दी दोहां सभावां की कार्रवाई में विघन लगातार जारी है। महाराष्ट्र के थाने जिले में एक गार्डर मशीन के डिगण कारण 17 मजदूर मारे गए हैं। अमरीका ने मालदीव्स में आईएसआईएस के अलकायदा दहशतगर्द समूहों को माली सहायता मुहैया कराने लई 20 व्यक्तियों से 29 कंपनियों से पाबंदी ला दी है। भारत के वेस्ट इंडीज दरमियान तीजा से आखिरी एक दिन अंतरराष्ट्रीय क्रिकेट मैच अज शामी त्राबा त्रिनाद विच खेडा जाएगा। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने देश की तरक्की विच उन्हां दे शानदार योगदान लई लोकमान्य तिलक राष्ट्रीय पुरस्कार नाल सम्मानित किया गया है। उन्हां नूं अज दुपहरे पुणे विच एक समागम दौरान यह अवार्ड दिता गया। मोदी महाराष्ट्र के पुणे के एक दिन दौरे ते ने। प्रधानमंत्री ने अपने पुणे दौरे की शुरूआत दगदू शेठ मंदिर विच दर्शन ते पूजा करके की। अज बाद विच श्री मोदी पुणे मैट्रो फेस 1 के 2 कोरीडोर के मुकम्मल हुए सैक्शनों से सेवावां दे उद्घाटन लई मैट्रो रेल गड्डियां नूं हरी झंडी विखा के रवाना करनगे। प्रधानमंत्री पिंपरी चिंचवड़ नगर निगम पीसीएमसी दे अधीन रहिंद खूंह तों ऊर्जा पैदा करने दे प्लांट दा उद्घाटन करनगे। लगभग 300 करोड़ रूपये की लागत नाल तैयार किया गया यह प्लांट बिजली पैदा करने लई सालाना लगभग 2.5 लाख मैट्रिक टन रहिंद खूंह की वरतों करेगा। सबले घर की प्राप्ति के मिशन वल अगे वधदे हुए श्री मोदी प्रधानमंत्री आवास योजना के तहत बनाए गए 1280 तो वध घरां नूं सौंपणगे। पीसीएमसी द्वारा ਉਹ ਪੁਣੇ ਨਗਰ ਨਿਗਮ ਦੁਆਰਾ ਬਣਾਏ ਗਏ 2650 ਤੋਂ ਵੱਧ ਪੀਐਮਏਵਾਈ ਘਰਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਸੌਂਪਣਗੇ। ਇਸ ਦੇ ਨਾਲ ਹੀ ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ ਪੀਸੀਐਮਸੀ ਦੁਆਰਾ ਬਣਾਏ ਜਾਣ ਵਾਲੇ ਲਗਭਗ 1190 ਪੀਐਮਏਵਾਈ ਘਰ ਅਤੇ ਪੁਣੇ ਮੈਟਰੋਪੋਲੀਟਨ ਖੇਤਰੀ ਵਿਕਾਸ ਅਥਾਰਟੀ ਦੁਆਰਾ ਬਣਾਏ ਗਏ 6400 ਤੋਂ ਵੱਧ ਘਰਾਂ ਦਾ ਨੀਂਹ ਪੱਥਰ ਰੱਖਣਗੇ। ਮਣੀਪੁਰ ਹਿੰਸਾ ਦੇ ਮੁੱਦੇ ਤੇ ਅੱਜ ਵੀ ਪਾਰਲੀਮੈਂਟ ਦੀਆਂ ਦੋਹਾਂ ਸਭਾਵਾਂ ਵਿਚ ਵਿਘਨ ਪਿਆ। ਲੋਕ ਸਭਾ ਦੁਪਹਿਰ ਬਾਅਦ 2 ਵਜੇ ਤੱਕ ਉਠਾ ਦਿੱਤੀ ਗਈ ਹੈ। ਲੋਕ ਸਭਾ ਜਦ ਅੱਜ ਸਵੇਰੇ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਈ ਤਾਂ ਕਾਂਗਰਸ, ਡੀਐਮਕੇ, ਜੇਡੀਯੂ ਤੇ ਹੋਰ ਪਾਰਟੀਆਂ ਦੇ ਮੈਂਬਰ ਮਣੀਪੁਰ ਹਿੰਸਾ ਦੇ ਮੁੱਦੇ ਤੇ ਨਾਅਰੇ ਲਾਉਂਦੇ ਹੋਏ ਸਭਾ ਦੇ ਵਿਚਕਾਰ ਆ ਗਏ। ਉਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਸਭਾ ਵਿਚ ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ ਨਰਿੰਦਰ ਮੋਦੀ ਦੇ ਬਿਆਨ ਦੀ ਆਪਣੀ ਮੰਗ ਦੁਹਰਾਈ। ਰਾਜ ਸਭਾ ਵੀ ਮਣੀਪੁਰ ਮੁੱਦੇ ਤੇ ਸ਼ੋਰ ਸ਼ਰਾਬਾ ਹੋਣ ਕਾਰਨ 12 ਵਜੇ ਤੱਕ ਉਠਾ ਦਿੱਤੀ ਗਈ। ਕੇਂਦਰੀ ਗ੍ਰਹਿ ਮੰਤਰੀ ਅਮਿਤ ਸ਼ਾਹ ਅੱਜ ਲੋਕ ਸਭਾ ਵਿਚ ਰਾਸ਼ਟਰੀ ਰਾਜਧਾਨੀ ਖੇਤਰ ਦਿੱਲੀ ਤਰਮੀਮੀ ਬਿੱਲ 2023 ਪੇਸ਼ ਕਰਨਗੇ। ਬਿੱਲ ਜੋ ਸੇਵਾਵਾਂ ਅਤੇ ਕੇਂਦਰ ਦੇ ਆਰਡੀਨੈਂਸ ਨੂੰ ਬਦਲਣ ਦੀ ਮੰਗ ਕਰਦਾ ਹੈ। ਉਪ ਰਾਜਪਾਲ ਨੂੰ ਸ਼ਹਿਰ ਦੇ ਪ੍ਰਸ਼ਾਸਨ ਵਿਚ ਵਧੇਰੇ ਸ਼ਕਤੀ ਪ੍ਰਦਾਨ ਕਰੇਗਾ। ਰਾਸ਼ਟਰਪਤੀ ਨੇ ਇਸ ਸਾਲ 19 ਮਈ ਨੂੰ ਆਰਡੀਨੈਂਸ ਜਾਰੀ ਕੀਤਾ ਸੀ। ਪਾਰਲੀਮੈਂਟਰੀ ਮਾਮਲਿਆਂ ਬਾਰੇ ਮੰਤਰੀ ਪ੍ਰਹਲਾਦ ਜੋਸ਼ੀ ਨੇ ਅੱਜ ਜ਼ੋਰ ਦੇ ਕੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਤਜਵੀਜ਼ਸ਼ੁਦਾ ਰਾਸ਼ਟਰੀ ਰਾਜਧਾਨੀ ਖੇਤਰ ਦਿੱਲੀ ਤਰਮੀਮੀ ਬਿੱਲ ਦੇਸ਼ ਦੇ ਸੰਘੀ ਢਾਂਚੇ ਦੇ ਅੰਦਰ ਹੈ। ਸ੍ਰੀ ਜੋਸ਼ੀ ਪਾਰਲੀਮੈਂਟ ਦੇ ਬਾਹਰ ਪੱਤਰਕਾਰਾਂ ਨਾਲ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰ ਰਹੇ ਸਨ। ਮਣੀਪੁਰ ਮੁੱਦੇ ਤੇ ਉਨ੍ਹਾਂ ਕਿਹਾ ਕਿ ਵਿਰੋਧੀ ਧਿਰ ਦੇ ਜ਼ਿਆਦਾਤਰ ਸੰਸਦ ਮੈਂਬਰਾਂ ਨੇ ਨਿੱਜੀ ਤੌਰ ਤੇ ਚਰਚਾ ਵਿਚ ਹਿੱਸਾ ਲੈਣ ਦੀ ਇੱਛਾ ਜ਼ਾਹਰ ਕੀਤੀ ਸੀ, ਪਰ ਕੁਝ ਵਿਰੋਧੀ ਨੇਤਾਵਾਂ ਨੇ ਇਸ ਵਿਚ ਦਿਲਚਸਪੀ ਨਹੀਂ ਵਿਖਾਈ। ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਦੇਸ਼ ਵਿਚ ਪਿਛਲੇ 10 ਸਾਲਾਂ ਵਿਚ ਅੰਬਾਂ ਦੀ ਪੈਦਾਵਾਰ ਵਿਚ 12.7% ਦਾ ਵਾਧਾ ਦਰਜ ਕੀਤਾ ਗਿਐ। ਇਹ ਜਾਣਕਾਰੀ ਖੇਤੀਬਾੜੀ ਤੇ ਕਿਸਾਨ ਭਲਾਈ ਮੰਤਰੀ ਨਰਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਤੋਮਰ ਨੇ ਅੱਜ ਲੋਕ ਸਭਾ ਵਿਚ ਦਿੱਤੀ। ਸ੍ਰੀ ਤੋਮਰ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਅੰਬਾਂ ਦੀ ਪੈਦਾਵਾਰ ਤੇ ਬਰਾਮਦ ਵਧਾਉਣ ਤੇ ਕਿਸਾਨਾਂ ਦਾ ਨੁਕਸਾਨ ਘੱਟ ਤੋਂ ਘੱਟ ਕਰਨ ਲਈ ਸਰਕਾਰ ਵੱਲੋਂ ਕਈ ਕਦਮ ਚੁੱਕੇ ਗਏ ਨੇ। ਭਾਰਤੀ ਪੁਲਾੜ ਖੋਜ ਸੰਸਥਾ ਇਸਰੋ ਨੇ ਚੰਦਰਯਾਨ 3 ਪੁਲਾੜ ਉਪਗ੍ਰਹਿ ਨੂੰ ਚੰਦਰਮਾ ਦੇ ਗ੍ਰਹਿ ਪੰਧ ਵਿਚ ਪਾ ਦਿੱਤੈ। ਰਾਸ਼ਟਰੀ ਪੁਲਾੜ ਏਜੰਸੀ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਚੰਦਰਯਾਨ 3 ਨੇ ਧਰਤੀ ਦੇ ਦੁਆਲੇ ਆਪਣਾ ਚੱਕਰ ਪੂਰਾ ਕਰ ਲਿਆ ਅਤੇ ਚੰਦਰਮਾ ਵੱਲ ਵਧ ਰਿਹੈ। ਇਸ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਅਗਲਾ ਟਿਕਾਣਾ ਚੰਦਰਮਾ ਹੋਏਗਾ। ਇਸ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਚੰਦਰਮਾ ਤੇ ਚੰਦਰਯਾਨ 3 ਮਿਸ਼ਨ ਦੇ ਹਿੱਸੇ ਵਜੋਂ 14 ਜੁਲਾਈ ਨੂੰ ਲਾਂਚ ਕੀਤੇ ਜਾਣ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਪੁਲਾੜ ਉਪਗ੍ਰਹਿ ਦੇ ਗ੍ਰਹਿ ਪੰਧ ਨੂੰ ਯੋਜਨਾਬੱਧ ਢੰਗ ਨਾਲ 5 ਪੜਾਵਾਂ ਵਿਚ ਵਧਾਇਆ ਗਿਆ ਸੀ। ਇਸਰੋ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਇਹ 23 ਅਗਸਤ ਨੂੰ ਚੰਦਰਮਾ ਦੀ ਜ਼ਮੀਨ ਤੇ ਲੈਂਡਰ ਦੇ ਆਸਾਨ ਉਤਰਨ ਨੂੰ ਯਕੀਨੀ ਬਣਾਉਣ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰੇਗਾ। ਇਹ ਖਬਰਾਂ ਤੁਸੀਂ ਆਕਾਸ਼ਵਾਣੀ ਜਲੰਧਰ ਤੋਂ ਸੁਣ ਰਹੇ ਹੋ। ਮਹਾਰਾਸ਼ਟਰ ਵਿਚ ਪਿਛਲੀ ਰਾਤ ਥਾਣੇ ਜ਼ਿਲ੍ਹੇ ਵਿਚ ਸਮਰੁੱਧ ਐਕਸਪ੍ਰੈਸ ਵੇਅ ਦੀ ਉਸਾਰੀ ਦੌਰਾਨ
एक ग्रेडर मशीन के डिग जाने कारण 17 मजदूर मारे गए ते 2 होर जख्मी हो गए। यह मशीन एक तरह की क्रेन है जो पुलों की उसारी विच वरती जाती है। एनडीआरएफ दी 2 टीमां घटना वाली थां ते लाई गई ने। अधिकारी अनुसार क्रेन शाहपुर तहसील विच एक पुल की स्लैब उपर डिग पई। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने इस हादसे ते दुख प्रगट किया। ट्वीट विच श्री मोदी ने कहा कि मृतकों ते जख्मियों के परिवारों नाल उन्हां दी हमदर्दी है। प्रधानमंत्री ने घटना विच मारे गए हरेक व्यक्ति के नजदीकी रिश्तेदार नूं 2-2 लख रुपए ते जख्मियों नूं 50-50 हजार रुपए की माली सहायता का ऐलान किया। राज्य के मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे ने भी मंदभागी घटना ते दुख प्रगट किया। उन्होंने मृतक मजदूरों के परिवारों लिए 5-5 लख रुपए की सहायता का ऐलान किया। उन्होंने अगे कहा कि राज्य सरकार जख्मियों के इलाज का सारा खर्चा खुद चुकेगी। भाखड़ा डैम विच पानी का पद्धर 1662.58 फुट तक पहुंच गया ते डैम विच पानी की आमद 57,996 क्यूसक दर्ज की जा रही है। डैम विच 1,680 फुट पानी जमा होने की समर्थ है। डैम तो टरबाइना राही सिर्फ 41,857 क्यूसक पानी छड्डिया गया। नंगल डैम तो नंगल हाइडल नहर विच 12,350 क्यूसक, आनंदपुर साहब हाइडल नहर विच 10,150 क्यूसक ते सतलुज दरिया विच 19,400 क्यूसक पानी छड्डिया जा रहा है। जम्मू कश्मीर के उपराज्यपाल मनोज सिन्हा ने कल केंद्रीय प्रबंधित प्रदेश विच विकास के दृष्टि एक गोलमेज गलबात नूं संबोधन किया। यह समागम इंडिया फाउंडेशन वालों करवाया गया। वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग राही अपने संबोधन विच उपराज्यपाल ने शांति खुशहाली ते बेमिसाल विकास वल जम्मू कश्मीर की शानदार यात्रा नूं सांझा किया। उन्होंने कहा कि 4 सालों तो भी घट समय विच जम्मू कश्मीर केंद्रीय प्रबंधित प्रदेश की तब्दीली असाधारण सी। उन्होंने कहा कि असी लगभग 7 दहाकों तो प्रचलित वितकरे वाली प्रणाली नूं खत्म कर दिता है ते जिहां समावेशी नीतियां लागू कीतियां ने जो विकास नूं उत्साहित करदियां ने ते लखां लोकां दीआं जिंदगियां नूं छूंदियां ने। उन्होंने देखा कि लोगों अपनी इच्छा अनुसार अपनी जिंदगी जीने की आजादी है, न कि दूजियां द्वारा निर्धारित किए जाने की। उपराज्यपाल ने जम्मू कश्मीर के नागरिकों को शक्ति प्रदान करने लई शांतिपूर्ण और अनुकूल माहौल स्थापित करने लई सरकार द्वारा पेश किए गए सुधारों नूं उजागर किया। अमरीका ने मालदीव विच आईएसआईएस और अलकायदा अतवादी समूहों के संचालन नूं वित्तीय सहायता प्रदान करने लई 20 व्यक्तियों ते 29 कंपनियों ते पाबंदियां लाईयां ने। विदेश मंत्रालय के बुलारे मैथ्यू मिलर ने कहा कि इन्हां अहुदियां दा उद्देश मालदीव के अंदर अतवादी गतिविधियां की वित्तीय ते होर रूपां दे समर्थन नूं रोकना है। मिलर ने कहा है कि अमरीका इन्हां अतवादी हमायती नैटवर्कस तो पैदा होए खतरियां दा मुकाबला करने लई अपनी वचनबद्धता ते कायम है। अमरीका ने म्यांमार की सरकार द्वारा एमरजेंसी की स्थिति नूं होर 6 महीने लई वधाउण दे कदम की निंदा की है। अमरीकी विदेश मंत्रालय के बुलारे मैथ्यू मिलर ने कहा कि फौजी शासन ने देश भर में व्यापक बेरहमी फैलाई है। म्यांमार की फौज की अगवाई वाली सरकार ने 2021 के तख्तापलट के बाद लागू की एमरजेंसी की स्थिति नूं वधाउण तों बाद इस साल अगस्त तक वादे मुताबक चोणां करवाउण नूं अधिकारित तौर ते मुलतवी कर दिता है। इस्लामिक स्टेट समूह ने पाकिस्तान के बजौर आत्मघाती धमाके की जिम्मेवारी ली है, जिस 23 बच्चों समेत 54 लोग मारे गए सन। बंब धमाके ने एतवार को पाकिस्तान के सरहदी जिले बजौर में एक चोन रैली को निशाना बनाया, जिस लगभग 200 लोग जख्मी हो गए। हथियारबंद समूह के खबर विंग अमाक ने एक बयान में कहा कि इस्लामिक स्टेट के एक आत्मघाती हमलावर ने खार कस्बे में भीड़ के विचकार अपनी विस्फोटक जैकट नाल धमाका किया। अमरीका, रूस, सऊदी अरब ने इस अतवादी हमले की निंदा की है। प्रभावित परिवारों नाल हमदर्दी जताई है। भारत वेस्टइंडीज दरमियान 3 एक दिन अंतरराष्ट्रीय क्रिकेट मैचों की लड़ी का आखिरी मैच अज त्रौबा त्रीनाथ के वरियन लारा स्टेडियम खेडा जाएगा। मैच भारतीय समय अनुसार शामी 7 बजे शुरू होगा। दोनों देश 3 अगस्त तो 2020 मैचों की सीरीज के 5 मैच भी खेडेंगे। आखिर विच खास खास खबर एक बार फिर सुन लो। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी नूं देश की प्रगति च शानदार योगदान पाउण लई लोकमान्य तिलक नेशनल अवार्ड प्रदान किया गया है। मणिपुर हिंसा के मुद्दे से पार्लीमेंट की दोवां सभावां की कार्रवाई विच विघन लगातार जारी है। महाराष्ट्र के थाने जिले विच एक गार्डर मशीन के डिगण कारण 17 मजदूर मारे गए ने। अमरीका ने मालदीव विच आईएसआईएस ते अलकायदा दहशतगर्द समूहों नूं आली सहायता मुहैया कराने लई 20 व्यक्तियों ते 29 कंपनियों ते पाबंदी ला दित्ती है। भारत ते वेस्टइंडीज दरमियान तीजा ते आखिरी एक दिन अंतरराष्ट्रीय क्रिकेट मैच अज शामी त्रौबा त्रीनिनाद विच खेडिया जाएगा। इस दे नाल ही आकाशवाणी जलंधर तों खबरां दा बुलेटिन खत्म हुंदा है।